हेलो साथियों, नमस्कार। आरओ यारो इलाहाबाद हाई कोर्ट की टाइपिंग को लेकर के बहुत सारे बच्चों में सवाल है कि आखिर किस भाषा में टाइपिंग होगी। तो आपको मैं बता दूं कि इसमें इंग्लिश भाषा में टाइपिंग होगी। दूसरी बात यह है कि इसकी जो स्पीड होना चाहिए वो 25 वर्ड पर मिनट की होना चाहिए। 20 मिनट का आपको उसी समय दिया जाएगा टाइपिंग के लिए, और इसमें आपको 500 शब्दों को टाइप करना पड़ेगा। यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि जो टाइपिंग करने हैं, जो शब्द टाइप करने हैं, वो पैराग्राफ जो मिलेंगे आपको, वो आपको जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट वाले, यानी जो जुडिशरी से जुड़े हुए पैराग्राफ हैं, वो उसी तरीके के पैराग्राफ्स मिलेंगे। तो आपको कॉमा, फुल स्टॉप, इन सब चीजों का बहुत विशेष ध्यान देना है एक एक करके।